بسم الله الرحمن الرحيم. مثال رابع في تفرد من لا يحتمل حاله قبول تفرده بسند ما رواه عبد المجيد ابن عبد العزيز ابن أبي رواد عن مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء ابن يسار عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه مرفوعا إنما الأعمال بالنيات الحديثة أي اقرأ الحديثة الحديث أي هذا الحديث الحديث إلى آخر الحديث تنورا ورسكته وعبد المجيد هذا وثقه غير واحد من أهل العلم إلا أنه تفرد بهذا الحديث عن مالك بهذا الإسناد والصحيح من رواية مالك وغيره عن يحيى ابن سعيد الأنصاري عن محمد بن إبراهيم عن علقمة ابن وقاص عن عمر بن الخطاب به فسند حديث عبد المجيد شاذ والله اعلم. चौथी मिसाल दे रहे हैं हदीस शाज का बयान चल रहा है तो हदीस शाज में तारीफ में दो जुज किए थे एक ये कि जाबित अजबत की मुखालफत करे तो जाबित की हदीस शाज होगी और दूसरे ये है कि रावी अकेले हदीस नकल करे और बकिया दूसरे लोग हदीस उसके खिलाफ नकल करें तो इसका तफर्रुद इसके तफर्रुद की हालत बता रही है कि हदीस शाज है क्योंकि बड़े मौलाना से सब लोगों ने पढ़ा बड़े मौलाना से आपने भी पढ़ा लेकिन और सभी लोग जो है हदीस अलग तरह नकल कर रहे हैं और आप बिल्कुल अलग तरह नकल कर रहे हैं अकेले आप तो ये तफर्रुद की जो हालत है बकिया लोग भी उस तरह नकल करना चाहिए जब उन्होंने बड़े मौलाना से पढ़ा है मुहद्दिस कबीर से पढ़ा है तो वो और लोग नहीं नकल कर रहे हैं आप ही सिर्फ नकल कर रहे हैं तो इसका मतलब है कि आपकी हदीस कुछ उसमें गड़बड़ी है इसलिए उसका नाम हदीस शाज हो जाएगा. चौथी मिसाल दे रहे हैं फी तफर्रुदि मन ला युहतमल हालू उस रावी के तफर्रुद में जिसके हालत को बर्दाश्त नहीं किया जाता है उसके तफर्रुद की कबूलियत के ताल्लुक से सनद के साथ सनद को अकेले नकल करने सनद में अकेले होने की कबूलियत के तय मारवाहु अब्दुल मजीद वो हदीस है जिसे नकल किया है मुहद्दिस अब्दुल मजीद इब्न अब्दुल अजीज ने जो अबी रवाद के फर्जंद हैं अन्ना लेकिन इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह से हन ज़ैद इब्न असलम زید ابن اسلم سے اور وہ نقل کرتے ہیں حضرت عطا ابن یسار سے اور حضرت عطا ابن یسار تابعی نقل کرتے ہیں اپنے استاد صحابی حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے مرفوعا کیا نقل کرتے ہیں انما الاعمال بالنیات انما الاعمال بالنیات والی حدیث بخاری شریف کا پہلا صفحہ اسی حدیث سے شروع ہو رہا ہے فرسٹ پیج پہ انما الاعمال بالنیات ہے وانما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته الى دنيا يصيبها او امراه ينكحها
فَهِجْرَتُهُ إِلَى مَا هَاجَرَ إِلَيْهِ رواه البخاری. تو اس کے بارے میں بتا رہے ہیں. وہ عبد المجید هذا, اور عبد المجید نام کی یہ راوی, وثقه غیر واحد من اہل العلم, ان کی توثیق کیا ہے محدثین میں سے کئی ایک نے, غیر واحد ایک کے علاوہ نے, یعنی بہت سارے نے, کئی ایک نے. کہنے کا طریقہ ہے, وے آف ایکسپریشن, کہنے کا طریقہ عربی میں بھی غیر واحد اس طرح کہا ہے. یہ عبد المجید راوی جو ہیں, اوپر ما رواہ عبد المجید ابن عبد العزیز ابن ابی رواد, تو کہہ رہی ہے راوی ثقہ ہے, غیر ثقہ نہیں ہے. اور کسی ایک عالم نے, ایک محدث نے, ایک ناقد نے نہیں ان کو جو ہے ثقہ کہا ہے, بلکہ بہت سارے محدثین نے کہا ہے. پھر الا انہ تفرد بهذا الحدیث, مگر یہ کہ عبد المجید ابن عبد العزیز نے اکیلے اس حدیث کو نقل کیا ہے. تفرد بهذا الحدیث, اکیلے اس حدیث کو نقل کیا ان مالک, امام مالک سے, بهذا الاسناد, اس سند کے ساتھ, اس سند کے ساتھ نقل کرنے میں عبد المجید اکیلے ہیں. وہ صحیح من روایت مالک وغیرہ, اور امام مالک وغیرہ کی روایت میں سے صحیح مضمون, صحیح حدیث کس سے ہے؟ عن یحیی ابن سعید الانصاری, یحیی ابن سعید انصاری, یحیی ابن سعید انصاری ہے, یہ سند ہے. اور یحیی ابن سعید انصاری ان محمد ابن ابراہیم, محمد ابن ابراہیم راوی بیچ میں آنا چاہیے سند کے افراد میں, اشخاص میں محمد ابن ابراہیم ہونا چاہیے. ان علقمہ ابن وقاص, اور ان کے استاد ہونا چاہیے علقمہ ابن وقاص. ان عمر ابن الخطاب بھی, حضرت عمر ابن خطاب ہونا چاہیے صحابی راوی. تو حضرت صحابی راوی اس طرح ہوں اور سند اس طرح ہو کہ مالک ان یحیی ابن سعید الانصاری ان محمد ابن ابراہیم ان علقمۃ ابن وقاص ان عمر ابن الخطاب. یہ نہیں کہ ان مالک ان زید ابن اسلم ان عطا عطاء ابن یسار عن ابی سعید الخدری. تو اس طرح کی جو سند ہے وہ سند جو ہے تفردا, اکیلے ہو گئی, بقیہ اور لوگ جو ہے دوسرے سند نقل کرتے ہیں. لہذا فسند حدیث عبد المجید شاذ, تو عبد المجید کی حدیث کی سند شاذ ہو جائے گی. عبد المجید ابن عبد العزیز ابن ابی رواد کی سند شاذ کہلائے گی. یہ چوتھی مثال دے دیا عبد المجید ابن عبد العزیز کی حدیث کی سند کے شذوذ کی. واللہ اعلم, اور اللہ ہی بہتر جانتے ہیں. نقطۃ لطیفۃ, ایک انوکھا نقطہ, ایک باریک بات. ومما ينبغي التنبه الیہ, اور جس چیز پر متنبہ ہو جانا, جس چیز پر واقف ہو جانا مناسب ہے, ان میں سے التنبہ الیہ, واقف ہو جانا, التنبیہ الیہ, واقف کرنا. تو تنبیہ کا ترجمہ تنبیہ ہی کریں گے, تو صرف جو ہے ڈنڈا مارنے کے معنی میں سمجھے تھے, اب تم کو تنبیہ کرنے کی ضرورت ہے. تو تنبیہ کا ترجمہ اگر دوسرے الفاظ میں کبھی نہیں کریں گے تو ایک ہی معنی سمجھ میں آتا ہے, اب ان بچوں کو تنبیہ کی ضرورت ہے, یعنی ڈنڈا مارنے کی ضرورت ہے. تو اس لیے التنبہ کا مطلب واقف ہونا, التنبیہ کا مطلب واقف کرنا. ومما ينبغي التنبہ الیہ, اور ان چیزوں میں سے جن کا جاننا مناسب ہے, جن پر واقف ہونا مناسب ہے, ان تفرد الراوی بالحدیث سندا او متنا نوع من انواع المخالفه.
के रावी का अकेले होना, हदीस के रावी का अकेले होना सनद या मतन के एतबार से, एक रावी है और उस सनद के साथ अकेले नकल कर रहा है, एक रावी है, मतन जो है अल्फाज जो है उसके अकेले इसी के पास है और किसी के पास नहीं, इन अल्फाज के साथ इस इबारत के साथ यही साहब इस हदीस को नकल कर रहे हैं और किसी ने इस इबारत के साथ नकल नहीं की, तो फिर इस तरह होना क्या है, ये कहलाएगा कि इनकी हदीस शाज है, या इस सनद के साथ, सनद में जो रावी है नाम है मुहद्दिसीन का, तो ये आदमी चाहे जितना मोतबर हो, ये रावी चाहे जितना सिका हो, लेकिन इन रावियों के नाम के साथ सिर्फ अकेले ज़खीरे हदीस में यही आए, यही नाकिल है, तो फिर इसको क्या बना देता है वो शाज, उसी को बता रहे हैं। नौ मिन अनवाइल मुखालफती, ये भी मुखालफत की अनवा में से एक नौ बन जाती है। उम्मी मायम बगी अतनबुह इलैही, और उन चीज़ों में से जिनकी तरफ वाकफियत, जिनकी तरफ मुतनब्बे होना, जिनको जानना मुनासिब है, ये है कि हदीस का रावी अकेले हो सनद या मतन में, हदीस के रावी का तफर्रुद सनद और मतन के एतबार से, सनद या मतन के एतबार से, नौ मिन अनवाई मुखालफती, ये भी मुखालफत की किस्म में से एक किस्म है। तो मुखालफत की किस्म हो गई तो हदीस क्या बन जाएगी, बन जाएगी इद रवाहु हुआ अला वजह मुअय्यन, इसलिए कि रवा खाया है उसने, रवा खाया है नहीं तो उर्दू में है रवा खाना, रवा अरबी के बारे नकल करना, इद रवाहु हुआ, इसलिए कि उसको नकल किया है इस रावी ने, अला वजह मुअय्यन, एक पर्टिकुलर अंदाज पर, एक मुतय्यन अंदाज पर, अला वजह मुअय्यन मुअय्यन तरीके, मुखालफहु गैरहु, और इनके अलावा मुहद्दिसीन ने अलग नकल किया है, मुखालफत मतलब लाठी लेकर नहीं खड़े हो गए बल्कि अलग अंदाज से नकल किया, मुखालफहु गैरहु, और उनके अलावा मुहद्दिसीन ने इसकी मुखालफत की है यानी अलग अंदाज से नकल किया है। फलम यरवीही, यरवी लम की वजह से यह गिर गई, वरना होता यरवीही, लेकिन लम है तो लम यरवीही, तो नहीं नकल किया है इसको अलहदल वजही, उनके अलावा मुहद्दिसीन ने इस सनद के साथ नहीं नकल किया है, इस तरीके पे नहीं नकल किया। तो बस इतना ही बताना है, देखो पूरे ज़खीरे में एक रावी ऐसे हैं कि तमाम लोग तो दूसरी सनद से नकल करते हैं, अकेले ये एक सनद से नकल, इसका भी नाम क्या है, मुखालफत। ऐसे ही तमाम मुहद्दिसीन नकल करते हैं अलग मतन के साथ, ये तरह एकदम बिल्कुल अलग इनका मतन है, कोई इनकी मुआफ़क़त नहीं करता, तो फिर क्या होगा, तो इनकी ये हदीस मुखालफत वाली कहलाएगी, मतन मुखालिफ कहलाएगा, सनद मुखालिफ कहलाएगी, लिहाजा ये मतन मुखालिफ व सनद मुखालिफ का नाम हो जाएगा अल हदीस अश्शाज़, अस्सनद अश्शाज़, अल मतन अश्शाज़, अल महफूज़ वल मारूफ, महफूज और मारूफ, ये दो अल्फाज हैं, दोनों इस्तलाही हैं। वमा युकाबिरुल हदीस अश्शाज़, वमा युकाबिरुल हदीस अश्शाज़, और जो मुकाबिल में हो हदीस शाज़ के, वमा युकाबिलु, मा मौसूला है और युकाबिलु का फाइल हुआ ज़मीर हम बना रहे हैं तो ये फाइल हो जाएगा, जो हदीस मुकाबला करे, मुकाबिल में हो हदीस शाज के, हुल महफूज, वो हदीस महफूज कहलाती है। हमने कह दिया कि ये अकेले मतन आ रहा है इनका और बकिया लोगों का मतन ये है, तो इसका नाम तो बता दिया आपने, ये मतन का नाम क्या है, शाज, लेकिन बकिया इसका क्या नाम है, तो खैर इसका नाम हो जाएगा महफूज, उस मतन का नाम हो जाएगा अल मतन महफूज या अल हदीस अल महफूज, और इसका नाम हो जाएगा अल मतन शाज,
या अल मतनुल गैरुल महफूज वमा युकाबिलु अल हदीसु शाज़्ज़ु, अगर ऐसे पढ़े तो तर्जमा ये होगा, और वो हदीस कि हदीस शाद उसके मुकाबिल में आए, हुवल महफूज वो महफूज है। तरकीब जो भी करें माना सही बैठना चाहिए, मफहूम मज़मून सही होना चाहिए। वमा युकाबिलुल हदीस अल मुनकरा हुवल मारूफ, और वो हदीस जो मुकाबले में आए हदीस मुनकर के उसका नाम होगा मारूफ, उसका ना क्या नाम होगा मारूफ। इधर हदीस शाज है और ये बकिया मतन की मुखालिफ है, तो फिर इस मतन का हो गया महफूज और इसका नाम हो गया शाज। और उसके बाद कह रहे हैं कि ये हदीस मुनकर है क्योंकि रावी ज़ईफ है, वो नकल कर रहा है और सिका के मुखालफत में नकल कर रहा है, तो इस रावी की जो हदीस है उसका नाम रख गया मुनकर, लेकिन बकिया जिन लोगों की मुखालफत में नकल किया उसकी हदीस क्या कहलाएगी, मारूफ। अल मारूफ अल मुनकर, मारूफ मुनकर यहाँ पे इस्तेला है उसूल हदीस की, कि फन में जब बोलेंगे तो हदीस मुनकर और हदीस मारूफ का ये मज़मून होगा, यानी हदीस मुनकर के लिए रावी का ज़ईफ़ होना ज़रूरी होगा। ज़ईफ़ रावी सिका के मुकाबले में हदीस नकल करे तो ज़ईफ़ रावी की जो हदीस होगी वो कहलाएगी मुनकर, और ज़ईफ़ रावी के मुकाबल में सिका रावी की हदीसें क्या कहलाएंगी, मारूफ। मज़मून इसमें वही है कि ज़ईफ़ रावी सिका के मुखालफत में नकल करे तो मुखालिफ हदीस क्या कहलाएगी, मारूफ, और ज़ईफ़ की हदीस क्या कहलाएगी, मुनकर। और वहाँ पे क्या था, वहाँ पे ये था कि एक रावी चाहे सिका ही हो, सिकतुन सबतुन हो या सिकतुन सदूकुन हो, वो नकल कर रहा बकिया तमाम सिका रावियों में अकेला मुतफर्रिक, तो अब मुतफर्रिक वो भी सिका है, बकिया लोग भी सिका है, लेकिन बकिया लोग उसमें सिका थे और अपने उस्ताद मोहतरम से उन्होंने इस तरह नहीं सुना, अकेले आपने सुन लिए, लिहाजा फिर इस अकेले होने को जैसे आपकी हदीस क्या कहलाएगी, हदीस शाज, और उन लोगों की हदीस क्या कहलाएगी, हदीस महफूज। अय अर रिवायतुर राजिहतु, यानी वो रिवायत जो मुकद्दम है राजिह है, राजे इसको बढ़ा दिया मुकदम कर दिया, इन मुखालफत ज़ाबित, ज़ाबित की मुखालफत के वक्त, लिमन हुआ अज़बत मिन्हु, उसकी मुखालफत के वक्त जो कि उससे ज़्यादा ज़ाबित है, अज़बत है यानी सुपरलेटिव डिग्री है अज़बत सबसे, या कंपरेटिव डिग्री है इसके मुकाबले में है, हुआ महफूज, तो उनकी हदीस क्या कहलाएगी, महफूज कहलाएगी, और ये जो इनके मुखालिफ नकल कर रहे हैं ज़ाबित हैं इनकी हदीस शाज़ कहलाएगी। और रिवायत राजिहतु इंद मुखालफत ज़ईफ़ लिमन हुवा अक़्वा मिन्हु वल मारूफ वल्लाहु अअलम, और वो रिवायत जो राजे है ज़ईफ़ की मुखालफत के वक्त उसकी जो कवि है इनसे, तो वो मारूफ कहलाएगी हदीस, और अल्लाह ताला बेहतर जानते हैं। तो इनको आसान याद करने के लिए, बग़ैर समझे हुए आसान अंदाज से याद करने के लिए लफ्ज़ जो है याद रखें कि ज़ईफ़ कवि की मुखालफत में हदीस नकल करे तो ज़ईफ़ की हदीस, ज़ईफ़ की हदीस का नाम मुनकर और कवि की हदीस का नाम मारूफ। ज़ईफ़ कवि लफ्ज़ याद रख लें, और ज़ाबित अज़बत याद रख लें, ज़ाबित अज़बत के मुकाबिल में नकल करे तो ज़ाबित की हदीस शाज़ और अज़बत की महफूज, और ज़ईफ़ कवि के मुकाबिल में हदीस नकल करे तो ज़ईफ़ की हदीस मुनकर और कवि की हदीस मारूफ। तो ज़ईफ़ कवि का तकाबुल और वहाँ ज़ाबित अज़बत का तकाबुल, तो इस तरीके से ज़हन में बैठा लें और उसके बाद फिर गौर करें और समझें, क्योंकि याद करने का तरीका एक अलग होता है कि कोई ना कोई निशानी मुकर्रर कर ली जाए, और महफूज करने का तरीका समझने का तरीका अलग होता है कि उसमें गौर किया जाए। मिसाल के तौर पे हाबील कातिल है या काबिल कातिल है,
कैसे हरदम सुबह हो जाता, हाबिल काबिल में कौन कातिल है। तो याद करने का एक निशान मुकर्रर करना पड़ेगा कि काबिल में कत्ल है इसका मतलब यही कातिल है। अब एक निशान मुकर्रर कर लिया तो कभी नहीं भूलेगा, तो ऐसे ही निशान मुकर्रर करना पड़ता है। बस यही है कि बाद में गौर करें समझे, लेकिन काबिल में कत्ल है तो यही कातिल है। जैसे कौम समूद, कौम आद, हजरत सालेह अलैहिस्सलाम कौम आद की तरफ भेजे गए, या हजरत हूद अलैहिस्सलाम कौम आद की तरफ भेजे गए, तो भूल जाता है। तो उसके लिए याद करने का तरीका यह है कि आद में तीन हर्फ हैं और हूद में तीन हर्फ हैं। तो हूद अलैहिस्सलाम कौम आद की तरफ भेजे गए, यानी तीन हर्फी पैगंबर तीन हर्फी कौम के पास भेजे गए। और हजरत सालेह अलैहिस्सलाम में, सालेह में चार हर्फ हैं और कौम समूद में भी चार हर्फ हैं, तो चार हर्फी पैगंबर चार हर्फी कौम के पास भेजे गए, तीन तीन के पास, चार चार के पास। तो इस तरह याद रहेगा।